मैं रामनिका गांधी, मैं एक होम्योपैथ विशेषज्ञ हूँ। अगर आपको हर वक्त सर्दी खांसी से परेशान रहते हैं, हमेशा आपके लंग्स में कफ भरा रहता है, हमेशा आप नजले जुकाम से पीड़ित रहते हैं, तो इस तरह की आपकी स्थिति बनी रहती है, तो आप कैलकेरिया सल्फ 6x दिन में 4 बार 4-4 गोली चूस कर खाएं, या गुनगुने पानी में 4 गोली को घुलाकर आप इसे थोड़े थोड़े करके आप सेवन करें, तो आप देखेंगे कि हर वक्त सालों साल आप जो सर्दी जुकाम से परेशान हैं वह पूर्णतः ठीक हो गया है और आप स्वस्थ हो गए हैं। यह दवा बहुत ज़्यादा अति उत्तम है अंदरूनी व बाहरी कफ डिस्चार्ज के लिए। यह हमेशा याद रखें। जय हिंद, जय भारत।